गहरे अंधेरे में लिपटा यह जंगल मौत की सिसकियों से भरा है। रात के सन्नाटे में यहाँ चीखें गूंजती हैं। हवा में अजीब सी सड़ांत फैली रहती है। कहते हैं जो भी इस जंगल में घुसा वह फिर कभी वापस नहीं लौटा। पेड़ों की टेढ़ी मेढ़ी टहनियां मानो किसी को पकड़ने के लिए मचल रही हो। जमीन के नीचे कुछ सरसराता है, जैसे कोई अज्ञात शक्ति धीरे धीरे सरक रही हो। रात के तीसरे पहर यहाँ अजीब साए चलते दिखते हैं। कोई हंसता है, कोई रोता है और कोई बस घूरता रहता है। हवा में किसी अनजान की फुसफुसाहट सुनाई देती है, मगर जब पलटो तो वहाँ सिर्फ गहरा अंधेरा होता है। जंगल के बीचों बीच एक पुराना मंदिर है, जहाँ जलते दियों की लौ अपने आप हिलने लगती है। कहते हैं यहाँ एक श्रापित आत्मा कैद है, जो अपने शिकार की तलाश में हर रात घूमती है। अगर तुम्हारी हिम्मत है तो एक बार इस जंगल में आकर देखो, मगर याद रखना जो एक बार यहाँ आता है वो या तो हमेशा के लिए गायब हो जाता है या फिर पागल होकर लौटता है।